आज बर्ड शॉप में मुझे नन्हा सा बजीज का बेबी मिला, जिसको इसके पेरेंट्स ने नेस्ट बॉक्स से बाहर फेंक दिया था और इसे मार भी रहे थे। मैं इस बेबी को अपने घर ले आया क्योंकि मैं इस बेबी को मरने के लिए वहाँ छोड़ नहीं सकता था। और मेरे घर में ऐसे बहुत सारे बेबी हैं जिनको मैं रोज हैंड फीड कराता हूँ। देखने से ये बेबी एक दिन का लग रहा है और कमजोर भी लग रहा है। मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं इसे बचा लूँ। इस बेबी बर्ड ने आवाज भी करना शुरू कर दिया है। लगता है इसकी फीडिंग का टाइम हो गया है। मैं इस बेबी बर्ड को फीड कराता हूँ। हर 2 घंटे में चेक करता हूँ कि बेबी का क्रॉप खाली तो नहीं है। जब मैंने इस बेबी बर्ड को शॉप से रेस्क्यू किया था, इस बेबी की काफी ज्यादा हालत खराब थी, लेकिन अब ये बर्ड धीरे धीरे रिकवर कर रहा है। वे फीड देखिए कितने अच्छे से ले रहा है। इस बर्ड की सलामती के लिए दुआ करें और इस बेबी बजीज की अपडेट लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।